हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में बात करेंगे। जैसा कि आपको पता है ग्रुप डी का यहाँ पे फाइनल यहाँ पे जो पेपर है वो यहाँ पे फाइनली आपके जो सबमिटेड हो चुका है। इसके आंसर की भी यहाँ पे जारी हो चुकी है। अब बात करते हैं कि इसका रिजल्ट कब आएगा। तो रिजल्ट आपको 2 हफ्ते के अंदर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। 2 हफ्ते के अंदर यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ वो भी बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आज ही की डेट में ये यहाँ पे रेलवे जल्द देगा 1.45 लाख नौकरियाँ। तो आपको देखने को मिलेगा 2 हफ्ते के अंदर अंदर आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। ग्रुप डी की जो आपकी भर्ती थी तो उसका रिजल्ट है उसका आपको 2 हफ्ते के अंदर देखने मिल जाएगा। और पेड के लिए शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट की लिस्ट भी आपके यहाँ पे जारी हो जाएगी, मतलब 2 वीक के अंदर। तो आप कह सकते हो कि जो आपके नवंबर 4th वीक है, नवंबर जो 4th वीक है उसके अंदर आपको रिजल्ट देखने मिल जाएगा। नहीं तो दिसंबर 1st वीक में तो 100% आपके रिजल्ट आ ही जाएगा, जैसा कि इसमें यहाँ पे लिखे गए हैं, जैसा इंटरव्यू में यहाँ पे एसोसिएशन द्वारा कहा गया है। अब बात करते हैं कि यहाँ पे कितने कैंडिडेट ने फेज वाइज यहाँ पे कुछ जोन का यहाँ पे डाटा मिला है आरटीआई के थ्रू। तो उसके अनुसार मैं आपको बताऊंगा कि कितने कैंडिडेट ने यहाँ पे एग्ज़ाम दिया है, कितने परसेंटेज यहाँ पे आपके रहा है अटेंडेंस। सबसे पहले बात कर ले अजमेर जोन की तरफ से। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं कि यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट सीसीए वालों ने कम्प्यूटर अप्रेंटिस के लिए यहाँ पे 3200 स्टूडेंट यहाँ पे अपेयरिंग किया है, मतलब 3200 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया है अजमेर जोन की तरफ से यहाँ पे कम्प्यूटर अप्रेंटिस के लिए, यानी अप्रेंटिस इन्होंने यहाँ पे कर रखी है। आगे बात करें तो अगला यहाँ पे जो आरटीआई का रिप्लाई निकल के आया है वो यहाँ पे आप देख सकते हो। रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड यहाँ पे चंडीगढ़ जोन की तरफ से 25/10 की डेट में यह आरटीआई का रिप्लाई यहाँ पे निकल के आया है। तो इसमें आपको देखने को मिलेगा टोटल जो आपके फेज 1 में इसमें बुलाया गया है। तो फेज 1 में चंडीगढ़ जोन की तरफ से यहाँ पे जो 68,000 यहाँ पे 184 स्टूडेंट यहाँ पे कॉल्ड किए गए, जिसमें यहाँ पे 33,000 ने यहाँ पे एग्ज़ाम दिया है। यहाँ पे देख सकते हो कि लगभग जो आपके इसमें रहा है वो आपके देख सकते हो कि लगभग 50% ही कह सकते हैं। 50% से थोड़ा सा यहाँ पे आपके ज़्यादा इसमें रहा है, थोड़ा सा 51 के समथिंग यहाँ पे आपके इसमें देखने को मिलेगा। उसके बाद में आगे बात करें तो यहाँ पे 68 यहाँ पे जो सेकंड फेज़ में कितने कैंडिडेट यहाँ पे बुलाए। तो सेकंड फेज़ में जो चंडीगढ़ जोन की तरफ से यहाँ पे बुलाए गए हैं वो बुलाए गए हैं कॉल्ड फॉर 3,83,626 स्टूडेंट यहाँ पे कॉल्ड किए गए हैं। उसमें से आपके जो अपेयर किए गए हैं वो 12 यहाँ पे 1,20,000 यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। 1 2 सैकड़ा हज़ार 10,000 लाख 1,20,053 स्टूडेंट यहाँ पे टोटल अपेयरिंग हुआ है सेकंड फेज़ में। उसके बाद में बात करें फेज़ 3 की बात करें तो इसमें 4,73,000 स्टूडेंट यहाँ पे बुलाए गए हैं और उसमें से आपके 1,54,000 ने यहाँ पे आपके एग्ज़ाम दिया है। तो लगभग यहाँ पे भी काफ़ी कम इसमें अटेंडेंस रहा है। उसके बाद में यहाँ पे 4th फेज़ में आपके 45,106 स्टूडेंट बुलाए हैं, जिसमें से यहाँ पे आपके 21,000 ने ही यहाँ पे एग्ज़ाम दिया है। तो मतलब अगर 45 का आप दूना भी इसका हाफ भी करते हो तो यहाँ पे आपके देखने को मिलेगा 24 के समथिंग यहाँ पे आता है। मतलब 50% के समथिंग यहाँ पे अटेंडेंस रहा है। तो मतलब आधे स्टूडेंट ने यहाँ पे एग्ज़ाम दिया है। कॉल्ड फॉर यहाँ पे 5th फेज़ की बात कर ले तो 25,000 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया और 13,000 ने यहाँ पे दिया है। तो लगभग इसमें भी 50% ही यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। 50% से थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। उसके बाद में रांची जोन की बात कर ले तो रांची जोन की तरफ से कितने कैंडिडेट यहाँ पे दिए हैं एग्ज़ाम हो आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो टोटल अपेयरिंग कैंडिडेट फॉर द सीबीटी एग्जामिनेशन कैटेगरी है, तो इन्होंने डाटा नहीं दिया है। तो यहाँ पे 40,000 रांची जोन की तरफ से जो एग्ज़ाम दिया गया है वो आपके दिए गए हैं 40,083 यहाँ पे देखिए 4 लाख यहाँ पे देखने को मिलेगा। 1 2 सैकड़ा हज़ार 10,000 और लाख, यानी 4,08,943 स्टूडेंट ने यहाँ पे एग्ज़ाम दिया है। लगभग यहाँ पे 4 लाख प्लस स्टूडेंट ने यहाँ पे आरआरबी रांची जोन की तरफ से जितने भी यहाँ पे आरआरबी रांची जोन जितने भी एग्ज़ाम हुए होंगे उसकी तरफ से यहाँ पे लिया है। उसके बाद कैटेगरी डाटा की बात करें तो यहाँ पे आरआरबी द्वारा टोटल अपेयरिंग स्टूडेंट है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। टोटल अपेयरिंग स्टूडेंट यहाँ पे तो लगभग यहाँ पे 1,73,000 स्टूडेंट ने इसमें भी यहाँ पे आपके एग्ज़ाम दिया है। उसके बाद में यहाँ पे आके बात कर ले तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इसमें 1 की डेट में, यानी 1 नवंबर को ये यहाँ पे आरटीआई का रिप्लाई निकल गया है। तो इसमें आप देख सकते हो ये लेटेस्ट वाला है अजमेर की तरफ से। तो टोटल जो आपके स्टूडेंट यहाँ पे 4,70,000 के समथिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो 4,70,000 में से यहाँ पे 1,99,000 स्टूडेंट लगभग 2 लाख नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो 50% से भी यहाँ पे एक फेज से लेके 5th फेज तक मात्र 42% स्टूडेंट ने यहाँ पे आपके एग्ज़ाम दिया आरआरबी जोन की तरफ से, यानी देख सकते हो 42% यहाँ पे आपके अटेंडेंस रही।
टोटल 5,859 में से यहाँ पे आपके 1 लाख यहाँ पे देख सकते हो। टोटल 5,000 में से आपके जो इसमें 15,400 कैंडिडेट अपेयरिंग फॉर द जो आपके CN नंबर 03 है और शिफ्ट वाइज यहाँ पे सेकंड शिफ्ट में इतने कैंडिडेट ने यहाँ पे एग्जाम दिया। उसके बाद में यहाँ पे वही चीज़ यहाँ पे इसमें लिखी गई है। आगे बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जो यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे RTI रिप्लाई के तहत यहाँ पे आपको एक और यहाँ पे जवाब मिला है सिकंदराबाद जोन की तरफ से ऑलरेडी प्रोसेस तो सिकंदराबाद। तो यहाँ पे लगभग 30% स्टूडेंट ने यहाँ पे आपके एग्ज़ाम इसमें दिया है। तो मतलब सिकंदराबाद जोन की तरफ से जितने भी यहाँ पे एग्ज़ाम हुए हैं ग्रुप डी के ऑल शिफ्ट वाइज, तो यहाँ पे 30% ही यहाँ पे अटेंडेंस आपको देखने को मिली है। ये आप यहाँ पे रांची जैन की देख सकते हो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट फॉर NTPC यहाँ पे। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं यहाँ पे NTPC का भी यहाँ पे एक डाटा यहाँ पे मांगा गया है। टोटल नंबर ऑफ 2 नवंबर की डेट में ये यहाँ पे RTI का रिप्लाई निकल गया है। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट गेट एम्प्लॉय तो NTPC यानी जो लेवल 6 का जो आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था RRB रांची जोन की तरफ से DVN मेडिकल सेकेंड DVN मेडिकल पब्लिश और नोट, और यहाँ पे हाउ मैनी कैंडिडेट फॉर यहाँ पे। तो पहले का इन्होंने दिया है डाटा नोट रिसीव। तो पहले का इन्होंने बताया कितनी यहाँ पे मेडिकल एलिजिबल है। कैटेगरी वाइज डाटा भी नहीं दिया है इन्होंने, ऑल कैटेगरी वाइज यहाँ पे देख सकते हो। तो ऑल कैटेगरी वाइज जो ये इनके पास यहाँ पे फॉर्म फिलअप हुए हैं वो यहाँ पे देख सकते हो कि जोन वाइज पब्लिश हुआ है कि नहीं हुआ। तो यहाँ पे 40,000 के समथिंग यहाँ पे आपके इनके पास डाटा यहाँ पे है। और टोटल जो इन्होंने अपेयरी किया है तो मतलब लगभग 1,73,000 यहाँ पे DV के लिए एब्सेंट रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो कि टोटल जो अपेयरिंग रहे हैं, अपेयरिंग कितने रहे हैं, तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा टोटल जो अपेयरिंग रहे हैं। थर्ड पॉइंट में यहाँ पे पूछा गया हाउ मैनी स्टूडेंट एब्सेंट इन DV6। तो DV6 में कितने एब्सेंट रहे हैं, तो यहाँ ने एब्सेंट का तो नहीं बताया, अपेयरिंग का बताया कि लगभग यहाँ पे आपको 1,73,000 यहाँ पे 463 स्टूडेंट ने यहाँ पे आपके DV यहाँ पे दिया है RRB रांची जोन में। तो लगभग काफ़ी यहाँ पे आपके DV भी इसमें दिया गया है। तो इस तरीके से आप सारी चीज़ें देख सकते हो कहाँ पे कितना यहाँ पे हुआ है और इतना ही यहाँ पे आपका डाटा दिया गया। तो ग्रुप डी का इंतजार बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है आपको पता है NTPC का तो लगभग यहाँ पे सभी का यहाँ पे रिजल्ट भी जारी हो चुका है यहाँ पे, और DV और मेडिकल भी शुरू हो चुका है, DV मेडिकल हो चुका है। अब यहाँ पे जॉइनिंग लेटर भी आना शुरू हो चुका है जैसा कि मैंने आपको बताया था। तो RRB चेन्नई जोन की तरफ से तो यहाँ पे आपके अपॉइंटमेंट लेटर भी यहाँ पे आना शुरू हो चुका है, जॉइनिंग डेट भी यहाँ पे आ चुके हैं। तो आपको NTPC का लगभग यहाँ पे चल ही रहा है प्रोसेस। और यहाँ पे लेवल 5 का जो है 2 हफ्ते के अंदर आपको 2 वीक्स के अंदर आपको जो लेवल 5 है और टाइपिंग टेस्ट है इनका आपको रिजल्ट यहाँ पे आंसर की तो आ ही चुकी है। आपको पता है कि टाइपिंग टेस्ट की यहाँ पे आंसर की यहाँ पे आ चुकी है, टाइपिंग टेस्ट की आंसर की आ चुकी है। अब आपका जो फाइनल रिजल्ट है वो भी आपको जल्द से जल्द यहाँ पे देखने को मिलेगा। रिस्पॉन्स की यहाँ पे जारी हो चुकी है ग्रुप डी की भी और यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट की भी। तो आपको जल्द से जल्द 2 हफ्ते के अंदर यानी नवंबर जो 4th वीक है या 3rd वीक के अंदर पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पे आपके फाइनल रिजल्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाए। फाइनल रिजल्ट 4 यहाँ ग्रुप डी के लिए तो पेड का रिजल्ट आ जाएगा और यहाँ पे फाइनल रिजल्ट आ जाएगा टाइपिंग टेस्ट के लिए।